हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले चिकन मसाला। चिकन मसाले के लिए मैंने यहाँ पे 1.5 किलो चिकन लिया है। उसके बाद ये चिकन मसाला है, एवरेस्ट चिकन मसाला। ये लिया है मैंने 2 बड़े चम्मच चिकन मसाला। 1 बड़ा चम्मच मिर्च पाउडर लिया है। 3 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। यहाँ पे लिया है धना पाउडर 2 छोटे चम्मच, जीरा पाउडर, हल्दी और 4 बड़े चम्मच दही लिया है और ये नमक। यहाँ पे लिया है मैंने थोड़ा बारीक कटा हुआ धनिया, बारीक कटा हुआ पुदीना, 4 हरी मिर्च। अगर पुदीना आपको अच्छा नहीं लगता है तो आप पुदीना नहीं डाला तो भी चलेगा। हमने चिकन को अच्छे से धो लिया है, तो हम सबसे पहले चिकन को मैरिनेट, तो हम सबसे पहले दही चिकन पे डालते हैं। फिर है अदरक लहसुन का पेस्ट, फिर चिकन मसाला, मिर्च पाउडर 2 चम्मच, धना पाउडर, दो चम्मच जीरा पाउडर, 2 चम्मच हल्दी और नमक। अभी इसको अच्छे से मिला लीजिए। अभी सारे मसाले और दही अच्छे से मिक्स किया है। उसके बाद थोड़ा सा इसमें हरी मिर्च, थोड़ा धनिया और थोड़ा पुदीना, इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी इस चिकन को हम 1 घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ देते हैं।
हम लोग चिकन के लिए थोड़ा ऑयल लेते हैं। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। अभी ऑयल में हम ये बारीक कटा हुआ प्याज डालते हैं। आपको ये प्याज को ब्राउन होने तक भून लेना है, अच्छे से भून लेना है। हमारा प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया है। इस प्याज को ब्राउन होने के लिए मुझे 10 मिनट लगे। अभी हम इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। आप चाहो तो टोमेटो प्यूरी भी ऐड कर सकते हो और टमाटर को भी प्याज के साथ अच्छे से भून लेते हैं। हमारा प्याज और टमाटर अच्छे से भून चुका है। देखो ऑयल छोड़ने लगा है। तो अभी हमने मैरिनेशन में चिकन में सब मसाले ऐड किए हैं, इसलिए हमें इसमें कोई एक्स्ट्रा मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जो मैरिनेटेड चिकन है ये इसमें हम अभी डालेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी हमारा चिकन अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें हमने एक्स्ट्रा मसाले कुछ भी नहीं डाले। अगर आप चाहो तो ऐसा चिकन रात को भी आप मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हो। सुबह फटाफट कांदा और टमाटर काट के आप ऐसा चिकन अच्छे से मिक्स किया है हमने। अभी मीडियम फ्लेम पर हम इस पर ढक्कन रख के 10 मिनट इसी तरह से पकने के लिए छोड़ देते हैं। अभी 10 मिनट हो गए। हम हमारा चिकन चेक करते हैं। चिकन पानी छोड़ने लगा है। तो अगर आपको सूखा चिकन बनाना है, ग्रेवी नहीं बनानी, तो आप इसी ग्रेवी में चिकन पानी मत डालिए। अगर आपको सूखा चिकन बनाना है, ग्रेवी नहीं बनानी, तो इसी में चिकन को पकने दें। अभी मैं थोड़ा ग्रेवी बनाना चाहती हूँ, इसलिए थोड़ा एक आधा ग्लास इसमें पानी डालती हूँ और इसको पकने देती हूँ। देखो मैं आधा ग्लास पानी इसमें डालती हूँ। चिकन को मिक्स करके अभी हम लोग इसको पकने के लिए और बीच बीच में हम लोग इसको चेक करते रहेंगे कि कहीं चिकन नीचे ना लग जाए। बीच बीच में इसको इसी तरह से मिक्स करते रहिए थोड़ी थोड़ी देर में। अगर हम कुकर में इसको बनाते तो इसमें पानी कम डालिए, क्योंकि चिकन को पानी छूटेगा
तो ज़्यादा ग्रेवी बन जाएगी और चिकन पतला हो जाएगा। फिर हम लोग चेक करके चिकन पकाते हैं। ठीक है, इस तरह से टूटा हमारा चिकन अच्छे से पक चुका है। अभी इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस चिकन पे हम थोड़ा गार्निशिंग के लिए थोड़ा धनिया पत्तियाँ डालते हैं।